अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। हसन भाई उस्मान बात कर रहा हूँ, रात को आपसे मैसेज जी हो पहचान लिया जनाब, पहचान लिया। कैसे हैं भाई आप? अल्लाह का शुक्र, ठीक। आप सुनाएं खैरियत? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा भाई, हैं आपके पास 5 मिनट फ्री हैं? 5-7 मिनट? जी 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 अच्छा, वही ना, आपने शायद मेरी बाकी वीडियोस देखी हो, थोड़ा सा इंटरव्यू आपका उस सेंस में करते हैं कि ताकि अंदाजा हो जाए कि क्या प्रोसेस क्या जी है। जी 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 भाई। अच्छा भाई, आपका टाइपिंग टेस्ट वगैरह हो गया तो आप अप्लाई करने के कितने के दिन बाद आपको कॉल आई थी टाइपिंग टेस्ट की? अप्लाई के बाद तकरीबन जो लास्ट डेट के बाद ना जी जी। 15 के दिन तकरीबन बाद जो है हमारा टेस्ट का शेड्यूल आ गया था। ठीक है, तो ये मतलब आपका उसमें सब बेसिक टाइपिंग टेस्ट हुआ था उस दिन इंग्लिश का? जी उस दिन इंग्लिश का टाइपिंग टेस्ट हुआ था हमारे। पहले हमारा इंग्लिश का टाइपिंग टेस्ट हुआ है, जी जी वो टाइपिंग मास्टर का टेस्ट हुआ है। जी जी। ठीक है। और पैराग्राफ 5 उनका मिनट का अपना था टेस्ट कि था। उन्होंने खुद फीड किया हुआ था या टाइपिंग मास्टर का पैराग्राफ मैनुअल से ऐड किया हुआ था उनका, मैनुअल से ऐड किया हुआ कोरोना था? वायरस पे था। ठीक है। तो कोई पंक्चुएशन वगैरह तो बहुत ज्यादा तो नहीं थी, मतलब मुश्किल को न्यूमेरिक मेरा कीज वगैरह? थोड़ा टफ टफ टाइप का था। न्यूमेरिक भी थे और साइंबल भी थी वगैरह। सही सही सही। और इंग्लिश भी थोड़ी टफ भी थी उसमें। ठीक है ठीक है। तो जी। इसी तरह तो उसमें, जी जी, उसके बाद क्या प्रोसेस था कि जो मतलब कि जिन जो लोगों की, 5 मिनट का पैरा जिन्होंने इंग्लिश टेस्ट पास किया है, जी फिर जी, उसके बाद उनको रखवा लिया। 31 कैंडिडेट्स थे, तो ठीक उनको है उन्होंने अलग से बिठाया। ठीक तकरीबन है, 1 घंटे के गैप के बाद जब सबके टेस्ट क्लियर हो गए, जी जी, तो बाकी 31 लोग जो बचे थे जिनकी इंग्लिश पास थी, ठीक है। उनसे फिर उन्होंने उर्दू का टेस्ट लिया। उसी दिन उर्दू ले के लिया? टेस्ट का ये तरीकाकार था, उसी टाइम उसी दिन घंटे गैप के बाद। आपके जो मतलब कि आमतौर पर बाकी तहसीलों में 3-4 दिन इंग्लिश का टेस्ट होता है, आपके सब तहसीलों नहीं सर, मतलब हमारा हमारा सेम डे में क्लियरिंग हो गई थी तीनों टेस्ट। सबका एक ही दिन हो गया? प्रोफिशिएंसी टेस्ट भी हो गया था जी एक ही दिन में। ठीक है ठीक है। उर्दू का टेस्ट हुआ था। उर्दू के टेस्ट का ये तरीकाकार था कि हमें एक प्रिंटेड पेज दिया गया था। जी जी, वो था कंप्यूटर से रिलेट, टेक्नोलॉजी, कंप्यूटर और ठीक है, कंप्यूटर की जनरेशन वगैरह, जी इस जी, टाइप का पैराग्राफ था। उसमें न्यूमेरिक भी थे ठीक और है, उर्दू तो थी ना। जी जी, तो वो एक प्रिंट पेज दिया गया था और MS वर्ड में उर्दू फॉन्ट इंस्टॉल किया गया था। ठीक है। ठीक है, ठीक उसमें है, उन्होंने कहा था इस प्रिंटेड पेज को देख के ठीक है, इसमें टाइप करें। तो ठीक, उसका जो क्राइटेरिया है वो पता ही है, 25 वर्ड पर मिनट। ठीक ठीक है, है। तो वो टेस्ट दिया गया था, उसका उन्होंने बाद में प्रिंट लिया और सबमिट कर लिया। लेकिन हमारे यहाँ ये हुआ है कि जो उर्दू फेल वाले थे ना, उन्होंने जी वो जी। भी रख दिए थे क्योंकि सीटें ज्यादा थी और पास कैंडिडेट कम थे। इंग्लिश में भी ऐसे कोई रिलैक्सेशन दी उन्होंने को 39 वाले को? नहीं सर, इंग्लिश में कोई नहीं, इंग्लिश में नहीं। इंग्लिश में 39 क्या, 40 से कम किसी को भी नहीं रखा। किसी को भी नहीं रखा? उर्दू में थोड़ी बहुत हाँ उन्होंने जी। रिलैक्सेशन दे दी, लेकिन उर्दू किस में सबको मिल गई है। किस हद उर्दू में तक, मतलब सबको कि जो जिसको जरा सा भी स्पीड लिखना आता था, या कोई चले 20 टाइपिंग स्पीड निकली है, कोई 18 निकली? सर उर्दू में ऐसे था कि कुछ लोगों ने एक आधी लाइन लिखी थी, ठीक है कुछ ने मतलब के 2 लाइनें, कुछ थे जिनको टोटल ना 31 लोग इंग्लिश में पास थे। जी ठीक है। जी, और उर्दू में जो पास थे वो सिर्फ 15 लोग थे, यानी ठीक है 16 लोगों की उर्दू फेल थी। तो अगर ये क्राइटेरिया रखते कि उर्दू पास वाला, तो सिर्फ 15 लोग बाकी बच जाते। तो ठीक है, सीटें क्योंकि बहुत ज्यादा थी, जी जी, इस चीज को उन्होंने मद्देनजर रखते हुए कहा कि उर्दू की आप बाद में प्रैक्टिस कर लें। ठीक है। ठीक आपको है, इंग्लिश बेस पे सिलेक्ट किया जा रहा है। तो ठीक है। हमारे यहाँ फिर 31 लोगों के ऑर्डर निकले हैं। नहीं तो ऐसे ही प्रोफिशिएंसी का एक्सेल पावर पॉइंट का भी टेस्ट हुआ जी था कोई? जी जी बिल्कुल हुआ था। उसका? उर्दू के बाद उन्होंने जो है उसका रिजल्ट शो नहीं किया। ठीक है। ठीक वो है, प्रिंट लेकर उन्होंने जस्ट सबमिट कर लिया था और फिर उसके बाद सबको कहा गया कि आप थोड़ा सा वेट करें, आपसे ठीक, एक और टेस्ट लेना है। तो फिर हमें जो है प्रिंटेड पेज दिया गया था। जी जी, उसमें 20 MCQs थे, MS अच्छा, एक्सेल और पावर पॉइंट के, ठीक जो है, कि फार्मूला, शार्ट कीज और बाकी छोटी मोटी चीजें जो भी सॉफ्टवेयर में होती हैं, उस जी रिलेट जी। से इन पे टिक करें। कोई ऐसा क्वेश्चन याद है आपको कि आपके ख्याल में कि यही वाला क्वेश्चन था, तो फार्मूला की? क्वेश्चन जैसे कह लें कि सम का उन्होंने कहा फार्मूला लिखे 4 तरह के। ठीक है। उनमें 3 गलत थे, एक सही था। उन्होंने कहा इसको सही पे क्लिक करें। ठीक है ठीक है, ठीक है। तो जारी बात, हर फार्मूला जो है इज इक्वल टू से शुरू होता है। बिल्कुल ठीक है। बिल्कुल, और फर्स्ट वैल्यू और 7 प्लस सेकंड वैल्यू, तो ये इसके करेक्ट आंसर था। तो जी उन्होंने जी, साथ में कोई मनफी लगाया हुआ, कोई मिस किया हुआ वर्ड को ऐसा। सही सही सही, तो उसके अलावा शार्ट कीज थी, कट की क्या की है, कंट्रोल X है। सही सही। ठीक है। अच्छा, तो इस तरह से इसमें मतलब थे, आसान था, मतलब इतना मुश्किल नहीं था ये। इसमें मतलब प्रैक्टिकल नहीं लिया उन्होंने, सिर्फ एमसीक्यूज लिए पावर पॉइंट एक्सेल ये के आप हमसे लोग? हमसे ऐसे लिया गया था। जी हमसे जो है प्रिंटेड पेज दिया गया था, MCQs दिया गया।
ठीक हो गया। तो ये मतलब जी। कि ये भी फिर उन्होंने बाद में चेक किया होगा, उसी टाइम तो नहीं चेक किया? जी, ये बाद में चेक किएंगे। टाइपिंग टेस्ट के कितने दिन बाद आप लोगों को इंटरव्यू की कॉल आई? टाइपिंग टेस्ट में अब हमारा हुआ है 3 तारीख को, ठीक है। और इंटरव्यू हमारा हुआ है तकरीबन 21 तारीख को, जी। और 27 को हमें जो है नोटिफिकेशन मिल गया है सिलेक्टेड कैंडिडेट का। सिलेक्टेड का। ठीक है। जी। इंटरव्यू का पैनल का कुछ बता सकते हैं? इंटरव्यू के पैनल में कितने लोग थे? जी, इंटरव्यू में जो है एक लेडी थी, गजटेड ऑफिसर थी, वो मुल्तान से आई हुई थी, ठीक है। और एक तहसीलदार साहब थे, वो और सिटी से थे, ठीक है। एसी और साहब खुद भी बैठे हमारे थे? असिस्टेंट कमिश्नर साहब थे। जी, मतलब ये वो भी थे। 3 लोग थे? 3 लोग थे जो बेसिकली इंटरव्यू को डील कर रहे थे, ठीक और है। बाकी 7 क्लर्क वगैरह थे, वो मतलब वो तो साथ लिखने वगैरह के लिए, रिपोर्टिंग हेल्प के लिए, काम के लिए या कोई इस तरह से? रिपोर्टिंग के लिए या डॉक्यूमेंट्स लेने के लिए, सही। एक एक कॉपी उन्होंने ली थी। तो इंटरव्यू में सबसे पहले वो तारुफ पूछते हैं, जैसे कि हर जगह यही होता है कि इंट्रोड्यूस योर सेल्फ ब्रीफली। जी जी। ठीक है, तो तारुफ हुआ। उसके बाद फिर उन्होंने पूछा कि आपकी एकेडमिक क्वालिफिकेशन क्या है। ठीक है। ठीक है, वो हम लोगों ने बताई, जी और जी। फिर उन्होंने पूछा कि आप क्या करते हैं, अपने ठीक है। काम के बारे में बताएं जो आप अभी कर रहे हैं। ठीक है, ठीक है। जो फिर ठीक। स्टडी कर रहा था, स्टडी का बताया, जो काम कर रहे थे वो काम का बताया। जी जी। ये तफसील से बात हुई, और उसके बाद फिर उन्होंने मतलब के इस्लामी क्वेश्चन भी पूछे कि दुआ कनूत सुनाए। अच्छा। जी, चारे कुल किसी से सुने, किसी से जो आयतुल कुर्सी सुनी, दुआ कनूत सुनी, नमाज जनाजा की दुआ सुनी, ठीक है। छठा कलमा। ठीक है, मतलब जी कि एक इस्लामी चीजें, ये तो हम मुसलमान है, हमें पता ही होता है। जी। बिल्कुल बिल्कुल। और एक हमारे साथ जो है गैर मुस्लिम था, तो उससे फिर उसके मजहब के रिलेट मतलब की चीजें पूछी, 2 4 जो पता थी। अच्छा अच्छा। तो उसके बाद फिर उन्होंने पूछा, एक फिक्रा लिख के दिया जाता था ठीक है। उर्दू का, अच्छा। इंग्लिश करें, या इंग्लिश का दिया जाता है इसकी उर्दू ट्रांसलेट करें। वो यानी उनका मेन मकसद था किस कि लिखाई वगैरह चेक हो जाए इनकी उर्दू इंग्लिश की। वो किस लेवल का मतलब फिक्रा था, अगर वो वो? आसान ही था कि जो सड़क लाहौर को जाती है, आज बारिश हो रही है, अच्छा अच्छा। इस टाइप का था, इतना वो मुश्किल नहीं था। एक तो वो शायद लिखाई चेक कर रहे होंगे, दूसरा आपका कॉन्फिडेंस देख जी रहे जी। होंगे। जी बिल्कुल। और फिर उसके बाद जो है पटवारी से मुतल्लिक सवालात हुए। ये सबसे बड़ी मिसिंग हमारी है कि हम कहते हैं कि हम इंटरव्यू में उन्होंने क्या पूछना है पटवार से मुतल्लिक। ये चीज मैं स्पेशली लोगों को कहता हूँ कि पटवार, आप बस पटवारी भर्ती होने जा रहे हैं ना, तो जी लाजमी पटवार के जो है चीजें देखें। तो लोग क्या करते हैं इंटरव्यू में जाने के लिए, ये पटवारी जो है ये टाइपिंग बेस पे हो रहे हैं तो हमसे सवाल नहीं पूछते हैं, जबकि वहाँ पे पटवार के सवाल हर तहसील में हो रहे हैं, लाजमी होते हैं। नहीं, ये कोई मुझे आपको तो टर्मिनोलॉजीज के नाम बता सकते हैं कि ये तैयार करने जी जी। चाहिए? जी जैसे बिल्कुल। गिरदावरी या क्या सबसे क्या पहली होना बात तो, चाहिए? जी जी। पहले तो वो कहते हैं कि आप पटवारी क्यों भर्ती होना चाहते हैं। ठीक ठीक है। है, उसका जवाब फिर हर बंदा अपने माइंड के मुताबिक देता है कि मैं इसलिए भर्ती हो रहा हूँ। जी ठीक ठीक है, होगा। और उसके बाद फिर वो पूछते हैं पटवारी का अख्तियार क्या होता है, पटवारी के क्या काम होते हैं। ठीक है। ठीक हो गया। और पटवारी के कितने रजिस्टर होते हैं, पटवारी की जिम्मेदारी क्या होते हैं। ठीक है, ठीक ये है। सारी चीजें, आजकल इंटरनेट का दौर है, जी एक एक जी। चीज नेट पे मौजूद है, जो भी आप लिख के सर्च करेंगे वो आ जाएगा। ठीक है, ठीक उसके है। अलावा खसरा गर्दावरी क्या होती है, ठीक है। खेवट क्या होता है, खतूनी क्या होता है, मोजा किसे कहते हैं। जी जी। ठीक है, और पटवारी के रजिस्टर कौन कौन से हैं, रोजनामचे कितने होते हैं, ठीक है। इस टाइप के ठीक। सवाल। जी, ठीक है। ये अच्छा। गूगल पे लिखा है ना, इल्म पटवार या पटवार से मुतल्लिक चीजें, तो ये जी जी। सारी चीजें आ जाती हैं। ये जो भी इंटरव्यू देने के लिए तैयार हैं या जिन्होंने देना है या अप्लाई किया हुआ है, तो उनको चाहिए कि लाजमी इन चीजों पे मतलब आम नजरसानी कर लें। कॉन्सेप्ट वैसे यही था कि शायद ये ना पूछें, लेकिन आप लोगों से भी हाँ जी पूछा ना। गया और आपकी रिकमेंडेशन जी भी जी, यही है कि करना चाहिए। बिल्कुल, मैं यही कहूंगा कि बिल्कुल तैयार होके जाएं, ताकि जो है कोई टेंशन ना आए बाद में, कहें पता नहीं चला, क्योंकि हमारा एक माइंड सेट होता है ना कि हम जनाब टाइपिंग बेस पे आ रहे हैं, जी तो बिल्कुल ऐसा कुछ बिल्कुल। नहीं है। अच्छा, कोई ऐसा केस भी था कि उन्होंने इंटरव्यू में कैंडिडेट रिजेक्ट कर दिया हो? नहीं, रिजेक्ट तो नहीं किया उन्होंने, क्योंकि मसला ये था ना आप कि लोगों के सबसे मेन कैंडिडेट पॉइंट कम थे? था, ये कैंडिडेट कम थे, सीटें ज्यादा थी, सीटें तो इस ज्यादा? वजह से भी उन्होंने जो है मुनासिब नहीं समझा कोई रिजेक्ट किया जाए। अभी ठीक है। 31 सीटों का स्टार बल्कि और हमारी तहसील में निकला है, जी क्योंकि जी। सीटें ज्यादा थी और ठीक है। पास लोग कम थे। अच्छा, तो इस बार जो मुकाबला बड़ा हैवी होने जा रहा है हमारी तहसील में। ऐसे ही एक और चीज, कोई फीमेल भी सिलेक्ट हुई है आप लोगों के? नहीं सर, फीमेल कोई भी नहीं हुई। इसको शून्य मतलब किस्मत टाइपिंग कहें टेस्ट या नहीं क्लियर हुआ या मतलब किसी और वजह से रह गई? टाइपिंग टेस्ट नहीं पास हुआ उनका, किसी का भी नहीं हुआ। ठीक है। तो मुझे खुद भी इस बात पे तशवीश थी कि फीमेल क्यों नहीं हुई। 700 जो थी गारंटी जिन्होंने अप्लाई किया हुआ था, ठीक है। ठीक। तो ये कभी नहीं टेस्ट पास हुआ।
अच्छा, ऐसे मिनॉरिटी कोटे में आप लोगों के आया कोई सिलेक्ट हुआ? जी एक लड़का आया। मिनॉरिटी कोटे को उन्होंने अलहदा से डील किया या मतलब कि आप लोगों को साथ मेरिट नहीं, बनाया? साथ ही था सब। क्योंकि उसका 5% कोटा है तो उसका कोई मेरिट का उन्होंने जी क्राइटेरिया काम किया या कुछ भी नहीं? नहीं सर, आपको मैं पहले बता चुका हूँ कि हमारे यहाँ बड़ी नाजुक सूरत बन गई थी कि फैसला ही नहीं हो पा रहा कि 60 इससे मजीद क्या करें। अच्छा। अच्छा, एक अब मैं आपकी जॉब के वाले से एक दो क्वेश्चन पूछूंगा कि अब आपकी किस किस्म की जॉब है? आपको कोई ट्रेनिंग दी गई है या क्या कर रहे हैं आप लोग? जी हमें ट्रेनिंग पहले दी गई है तकरीबन 1 महीना। अ, तहसीलदार साहब जो हैं आपके पटवार अच्छा, से आपके अपने तहसील में ही? जी अपनी तहसील में। ठीक है। तो तहसीलदार साहब ने हमें ट्रेनिंग दी है। ठीक है। बाकायदा वो एक बुक थी, दस्तूरुल अमल कागजात जमीन, ठीक है। ठीक है। उससे हमें पढ़ाया जाता रहा है, यानी पटवार का तारुफ, पटवारी के काम, अख्तियारात, ये वो सारी चीजें। ठीक है। तो ठीक है। वो खत्म हुई, उसके बाद हमारी जो है 1 वीक की ट्रेनिंग थी राजी सेंटर पे। वहाँ हमें ठीक जो है। वेबसाइट की ट्रेनिंग दी है, और आजकल जो है हमारे सेंटर तैयार हो रहे हैं, वहाँ पे हमारी ड्यूटियां लगी हैं। हम खुद जो है वहाँ वर्क करके सेंटर को एक्टिव करने की कोशिश कर रहे हैं। तो ठीक है। इंशाल्लाह जल्दी ये भी काम हो जाएगा। आप तो लोगों फिर का जो है हम लोगों की आप लोगों सर्विस के जो प्रोवाइड देही करेंगे। मराकज बने हैं, जो सेंटर जहां आप लोगों की एक्चुअल शायद ड्यूटियां होंगी, वहां जी जी। आपका मतलब इंचार्ज कौन होगा, कौन बैठेगा आपके साथ? जिस इंचार्ज राधे हमारा जो है सीनियर पटवारी होगा, जो सिंह, बुजुर्ग हजरात है ना पटवारी पहले से कर जो रहे हैं हमारे ऑलरेडी सीनियर। पटवारी हाँ जी बिल्कुल, हाँ जी। वो वहां आप एक लोगों के पटवारी साथ हमारे साथ बैठेंगे? बैठेगा। जी। ठीक है। वो एज अ सुपरविजन कह लें उसका। ठीक है, कंप्यूटर का काम आप लोग करेंगे, फाइनल जो भी कुछ कंप्यूटर का तो सारी बात हम नहीं करेंगे, उनको तो नहीं पता ना। हाँ जी, जो चीजें वैसे कोई आखिरी कोई साइंस होंगे या कोई देखना होगा, वो जी शायद जी। वो सुपरवाइज करेगा। जी जी। जी फील्ड की जॉब भी आपकी को फील्ड में भेजते होंगे जी, जाए ये वाला पटवारी वाला काम जी, करके आए? जारी बात है जी। ये इन्होंने डिपार्टमेंट जो है इसीलिए बनाया है कि पहले अराजी सेंटर था, जी तो जी। वो वाला अमला सिर्फ कहता था ये हमने दफ्तर के हद तक काम करना है, हम ठीक फील्ड है। में नहीं जा सकते। ठीक है। तो गवर्नमेंट ने फिर जरूरत महसूस की कि जनाब अगर ये महकमा ही खत्म हो गया तो कल जी को जी। जो हादसात होते हैं, जमीनों पर कब्जा होता है, लड़ाइयाँ होती है, कत्ल होते हैं, तो जी जी। उनकी रिपोर्ट कौन देगा गवर्नमेंट को? ये तो सारा निजाम ही तबाह हो जाएगा। तो इस बिल्कुल। सूरत हाल को देखते हुए उन्होंने एक डिपार्टमेंट में 4,500 के करीब तकरीबन सीटें जो है उन्होंने ओवरऑल पंजाब में निकाली हैं। उनका मकसद ये नहीं था कि ये सिर्फ कुर्सियों पर बैठे हैं, ठीक है, उनका मकसद था कि ये कुर्सियों पर बैठे हैं, लैपटॉप पे काम भी करें और जी जी। फील्ड में भी जाएं, सही सही। ताकि जो है सारे मामला कवर हों। सही सही सही। हाँ जी, हाँ जी। अच्छा, अभी आपको कोई मतलब अगर फील्ड की किसी की कोई जॉब है तो क्या कोई ट्रांसपोर्ट देंगे? ट्रांसपोर्ट से मुराद है कोई मोटरसाइकिल या कोई ऐसी नहीं, ट्रांसपोर्ट का सर अभी कंफर्म नहीं है कोई दें। अच्छा, वो आप लोग अगर कोई किसी का फील्ड का वर्क है तो वो अपने ये सर्विस यूज कर रहा है? जी। ठीक होगा। सैलरी का भी अभी कोई कंफर्म नहीं है? नहीं, सैलरी नहीं कंफर्म, 30 के राउंड अबाउट होगी, ठीक है। लेकिन अभी कंफर्म नहीं है। इस मंथ हमारी आ जानी, अल्लाह करे अल्लाह तो करे। फिर पता चल जाएगा। जी। सही सही। है अब जो नॉर्मली मतलब बाकी गवर्नमेंट किसी के भी एम्प्लॉय के जो रूल्स वगैरह आप लोगों के साथ वैसे ही हैं? मतलब जी कि जी। मेरा कहने का मतलब कोई आप लोगों को प्रोबेशन पीरियड या कॉन्ट्रैक्ट पीरियड है, किस तरह से आप लोगों को डील कर रहे हैं? नहीं सर, हम एज अ परमानेंट ही भर्ती हुए हैं, ठीक है। तो अल्हम्दुलिल्लाह पहले दिन से हम अल्हम्दुलिल्लाह। परमानेंट है। ठीक हो गया भाई, ठीक होगा। जी। कोई और आखिर पे ऐसे कोई टिप देना चाहेंगे इंटरव्यू के वाले से या टाइपिंग टेस्ट के वाले से, अगर कोई ये कैंडिडेट? टाइपिंग के वाले से मैं एक ही बात कहता होता हूँ सबको, जो भी जी लोग मुझसे कॉन्टेक्ट करते हैं, जी जी। कि टाइपिंग पे मेहनत कर लें, यही चीज मेन है। ठीक है, बाकी बिल्कुल। चीजों में गुजारा हो सकता है, इंटरव्यू में भी हो जाता है, प्रोफिशिएंसी टेस्ट में भी, लेकिन जिसकी टाइपिंग क्लियर ना हो तो वो टाइपिंग तो पहली सीढ़ी और सबसे अहम सीढ़ी है ये टाइपिंग। जी बिल्कुल तो बिल्कुल। टाइपिंग टेस्ट पास करना जरूरी है। तो टाइपिंग के लिए जो है मेहनत करनी पड़ती है, और टेस्ट के लिए तैयार करने के लिए घर में कम से कम 50 से 60 इंग्लिश स्पीड होनी चाहिए, और बिल्कुल। उर्दू की स्पीड जो है 35 से 40 होनी चाहिए। दो ही टेस्ट में जो है इंग्लिश की 40, 42, 45 निकलेगी, और उर्दू की जो है 25 से 30 आ जाएगी, तो टेस्ट क्लियर होगा। आपकी टाइपिंग स्पीड घर में कितनी आ रही थी और वहां टेस्ट में कितनी आई थी? घर में मेरी स्पीड लास्ट नाइट जब मेरा टेस्ट था अगले दिन, उस रात मेरी स्पीड 67 आई है, और टेस्ट में 44 आई है। तो इस बात से अंदाजा लगा सकते हैं कि हमें कितनी मेहनत करनी चाहिए। इतना ज्यादा डिफरेंस प्रेशर की वजह से था या कोई उधर एनवायरनमेंट डिफरेंट प्रेशर था? भी था और कीबोर्ड भी मुख्तलिफ थे, और जी कुछ जी। कीबोर्ड जाम भी होते हैं इलाकों में, बिल्कुल तो बिल्कुल। इसलिए जो है स्पीड ओवर होनी चाहिए हमेशा। बिल्कुल ऐसे ही है, बिल्कुल ऐसे ही है। तो ठीक। बस मेहनत करनी चाहिए। स्पीड इतनी ओवर हो कि आप कोई मसला ना पेश है, जैसा भी कीबोर्ड हो, जो भी मामला हो, बंदा टेस्ट क्लियर कर ले। मैं अल्हम्दुलिल्लाह कितने लोगों को मैं ऐसे गाइड किया है, उनके टेस्ट पास हो रहे हैं, लोग मिठाइयाँ भेजते हैं, बड़ी खुशी होती है। बिल्कुल जी ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल। किसी को गाइड किया फीस भी ले तो यार अगले का टेस्ट रोजी रोटी लग गई है।
वजह कि हम लोग कहते हैं 40 स्पीड बस ठीक हो जाएगा, लेकिन जब वहां पे जो है 28-30 स्पीड आती है तो कहते हैं यार ये क्या हो गया। लेकिन मैं जिसको भी कहता हूँ सख्ती से कहता हूँ यार अगर आपने जॉब करनी है स्पीड अपनी इंग्लिश की 50 से 60 बनाओ। देखिए मेन चीज ही टाइपिंग है। आप 2 घंटे जी जी एक्स्ट्रा लगा के अगर 4 घंटे प्रैक्टिस कर रहे हैं, 6 घंटे कर लें जी, तो टाइपिंग स्पीड पास कर गया, उसके आगे मतलब कि काम काफी आसान है। वो कंफर्म है जी। वो मैं अक्सर लोगों को कहता हूँ आप 70% कंफर्म हो गए हैं, और बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह वो कंफर्म ही होते हैं। उनके ऑर्डर निकले हैं, सही। मुरीदके में निकले हैं, इधर पाकपतन आरिफ आलम में मेरे थे दोस्त जो कॉन्टेक्ट में थे, जी जी, एक दो उनके भी हुए ऑर्डर। साहिवाल में एक थी फीमेल, उनको भी मैंने बहुत फोर्स किया हुआ था कि आप करें, उनके भी अल्हम्दुलिल्लाह ऑर्डर निकलने हैं अभी। सही सही ये कुछ दिन पहले उनका टेस्ट पास हुआ है। सही बस मेहनत है, बस कर लें सब तो हो जाएगा। गोल्डन चांस है, दोबारा पता नहीं मौका है लाइफ में या ना आए। अच्छा, इंटरव्यू के हवाले से एक और चीज, कुछ साइकोलॉजिकली जी, क्वेश्चन भी पूछते हैं उसमें? साइकोलॉजिकल ऐसे ही होते हैं कि जनाब मैट्रिक आपने किस सन में किया, ठीक है, और आज के दिन आपकी एज कितनी बनती है, अच्छा, तो ये चीज जरा काबिल गौर होती है। ठीक हो गया, ठीक हो गया। जी आपके ख्याल में कहीं पे कोई करप्शन हुई है? सर, मुझे नहीं लगता करप्शन इसमें हो, क्योंकि ये बड़ा शफाफ तरीका कार है, ठीक है। टेस्ट के बाद बकायदा जो फिंगरप्रिंट लिए जाते हैं जी जी, और हर बंदे की पास कैंडिडेट की फोटो बनाई जाती है, तो इसमें मुझे नहीं लगता ऐसा कुछ हो, और पॉसिबल भी नहीं है। बाकी अल्लाह बेहतर जानता है, क्योंकि हम गारंटी तो नहीं दे सकते, लेकिन मेरे ख्याल में बहुत अच्छा शफाफ काम हो रहा है। जी बिल्कुल ऐसे ही सुनने में आ रहा है। चलें भाई, बहुत बहुत जी शुक्रिया, हाँ आपसे जी बात करके बहुत अच्छा लगा। थैंक यू। जी, ओके, जी, सो नाइस ऑफ यू। वेलकम। अल्लाह ओके, हाफ़िज़। अल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़। लास्ट में मैं एक चीज और कहूंगा कि मैं ऑलरेडी ये पटवारी जॉब पे 9 से 10 वीडियोस बना चुका हूं, जिसमें टाइपिंग टेस्ट, इंटरव्यू, जनरल सेलेक्टेड कैंडिडेट्स के इंटरव्यूज, काफी ज्यादा डिटेल हर चीज के अवेलेबल है। मैं रिकमेंड करूंगा कि आप मेरी ये सारी प्लेलिस्ट देखें, इसका लिंक ऊपर मौजूद है। थैंक यू फॉर वॉचिंग वॉइस ऑफ उस्मान।